नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का तिकराज यूट्यूब चैनल पर। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप अपने Redmi Mi 3 पर कॉल साउंड प्रॉब्लम फिक्स कैसे कर सकते हैं। अगर आपको दोस्तों कॉल साउंड पे कोई प्रॉब्लम है, ठीक है, आप किसी से बात कर रहे हैं, उस पे आपको प्रॉब्लम आ रहा है, ठीक है, साउंड अच्छे से नहीं आ रहा है, तो दोस्तों इसको फिक्स करने का तरीका क्या क्या है, आइए देखते हैं आज के इस वीडियो पर और मैं आपको इसके रिगार्डिंग पर सॉल्यूशन बता देता हूँ। ठीक है, अगर आप भी दोस्तों इस तरह का कोई भी प्रॉब्लम फेस करें, आप किसी के साथ बात कर रहे हैं और कॉल साउंड पे प्रॉब्लम कर रहे हैं, ठीक है, तो यहाँ पर दोस्तों नेटवर्क वगैरह को तो चेक करना ही होगा, क्योंकि कई बार जो है नेटवर्क के इशू की वजह से वॉइस क्रैक होते हैं, वॉइस का प्रॉब्लम आते हैं, ठीक है, तो वो सब आप चेक कर लीजिए। तो यदि कोई भी प्रॉब्लम है तो आप अपना जो नेटवर्क कनेक्शन है उसको स्विच करके कॉल करके देखिए, उससे काम बन जाएगा। ठीक है, तो चलिए दोस्तों, वीडियो को बिना देर के हुए शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को क्लिक करें। यदि आप ऑनलाइन पैसा कमाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा। तो चलिए आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले तो अगर आपका कॉल पे जो है साउंड का प्रॉब्लम है, तो दोस्तों कॉल को एक बार कट करके आप जो है डिवाइस को रिस्टार्ट करें और एक बार दोबारा से ट्राई करके देखिए। यदि इस बार काम बन जाता है तो ठीक है, तो इस बार काम बन जाते हैं तो आप बात कर सकते हैं। लेकिन यदि सेम प्रॉब्लम है, ठीक है, कॉल साउंड पे अभी भी प्रॉब्लम आ रहा है, तो फिर आपको क्या करना है, आपको जाना है सेटिंग पर। सेटिंग पर जाने के बाद दोस्तों स्क्रॉल डाउन करें, एप्लीकेशन के अंदर पे जाए, मैनेज ऐप पर जाए, उसके बाद अपना जो फ़ोन सर्विस है उसको जाके फोर्स स्टॉप करें और क्लियर डेटा करके ओके कर दीजिए। ठीक है, ये करने के बाद आप यहाँ पर बैक कीजिए। बैक करने के बाद आपको दोस्तों करना क्या है, एक बार और ट्राई करना है। ठीक है, डिवाइस को रिस्टार्ट करना है और एक बार और ट्राई करना है और अपना जो कॉल वॉल्यूम है उसको इंक्रीज़ करके बात करके देखना है। इससे आपका काम बन जाना चाहिए। यदि इस बार आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाता है तो अच्छी बात है। यदि अभी भी आपको कॉल साउंड पे प्रॉब्लम दिक्कत आ रहा है तो दोस्तों अपना वोल्ट को इनेबल करके यूज़ कीजिए। ठीक है, तो सिम कार्ड एंड मोबाइल नेटवर्क पर जाइए, अपना सिम को सेलेक्ट कीजिए और यूज़ वोल्ट का जो फीचर है उसको यूज़ कर दीजिए। ठीक है, इससे क्या होगा, आपको HD क्वालिटी का वॉइस मिलेगा। तो आप इसको यूज़ करके देखिए, इससे आपको काफ़ी इम्प्रूवमेंट जो है मिलेगा आपके कॉल साउंड पे। साथ ही साथ दोस्तों यहाँ पर आप क्या कर सकते हैं, स्पीकर को क्लियर करके देखिए। यदि स्पीकर में कोई कचरा वगैरह चला गया है उसको साफ़ करिए। ठीक है, कैसे साफ़ करना है, आप फ़ोन से साफ़ कर सकते हैं। तो उसके लिए दोस्तों आपको जाना है नीचे एडिशनल सेटिंग पर, उसके बाद जाइए नीचे क्लियर स्पीकर पर और यहाँ पे आपको ये फीचर मिल जाएगा। यहाँ पे जो आपको बटन दिखाई दे रहा है ये वाला, तो ये बटन को दोस्तों इनेबल करना है, इनेबल करके यूज़ करना है। ठीक है, इससे क्या होगा, आपका जो डिवाइस है उसमें एक लाउड नॉइस बचना शुरू हो जाएगा। उसके बाद आपका जो भी स्पीकर्स वगैरह में प्रॉब्लम से जो भी कचरा वगैरह जाते हैं, ठीक है, कुछ भी ब्लॉकेज होने की वजह से जो प्रॉब्लम आपको आ रहा है वो उसमें से क्लियर कर देगा और आपका प्रॉब्लम को फिक्स कर देगा। ठीक है, तो सिंपली आप इस प्रोसेस को फॉलो करके देखिए। और दोस्तों यहाँ पर आप क्या कर सकते हैं, एक और चीज़ कीजिए, डिवाइस सॉफ्टवेयर को अपडेट कीजिए। ठीक है, इससे आपका कॉल वॉइस में या तो फिर आपका जो कॉलिंग का साउंड है उसमें काफ़ी ज़्यादा इम्प्रूवमेंट आपको मिलेगा। तो आप दोस्तों यहाँ पर अपना जो डिवाइस का सॉफ्टवेयर है उसको भी अपडेट कीजिए और देखिए, इन सब से आपका जो प्रॉब्लम है वो डेफिनेटली सॉल्व हो जाएगा। ठीक है, तो उम्मीद करते हैं आपको जो है वीडियो यहाँ पर पसंद आया होगा। और दोस्तों इसके रिलेटेड में आपको कोई भी प्रॉब्लम इशू है तो आप हमें कमेंट सेक्शन पर बता सकते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही। थैंक्स फॉर वॉचिंग।